ओह गाइस वाओ, ये देखो, ये कौन सा गाड़ी है। ओ नो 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 नो, चलो इसको बाहर निकालेंगे। 1 2 3 गो। ओहो वाओ गाइस, ये देखो, ये तो जीएसबी है। ओहो वाओ, चलो। नो नो नो, ये देखो इतना सारा ये मिट्टी का ढेर है। चलो इसमें से सांप को एक एक करके निकालेंगे। चलो, बढ़िया लगेगा, वीडियो बहुत अच्छा लगेगा। चलो पहले हम किसको निकालेंगे, पहले हम, ओहो वाह, इसको निकालेंगे पहले। चलो देखते हैं इसमें क्या है। 1 2, ओहो वाह गाइस, ओहो हो वाह, नो नो नो, ये देखो इतना गंदा गाड़ी है। चलो इसको पहले साफ करेंगे। ओ नो, वाह, ये देखो थार गाड़ी है ये तो। ओहो गाइस, चलो इसको हम यहाँ पर रखेंगे, इधर से हम चलाएंगे। 1 2 3, ओहो वाह, ये देखो। ओ नो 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 नो, ये तो नीचे गिर गया। चलो इसको हम फिर से चलाएंगे। चलो इसको हम चलाते हैं। 1 2 3, ओ नो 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 नो, नीचे गिर गया। अच्छा कोई बात नहीं है, चलो इसको इधर रख देते हैं। चलो हम अब किसको अब लिखेंगे, इसमें से, इनमें से दोनों में से किसको खोलेंगे। 1 2 3 4 5, चलो इसको हम खोलते हैं। चलो इससे 1 2, ओह गाइस, इसे देखो, ये कौन सा गाड़ी है। वाह, चलो इसको बाहर निकालते हैं। ओहो, ओ नो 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 नो, ये देखो इतना गंदा है। चलो इसको पहले साफ करेंगे बढ़िया से। चलो इसको हम साफ कर दिए। वाह, ओहो वाह, ये देखो स्कॉर्पियो। वाह, चलो चलो इसको हम चला कर देखेंगे। 1 2 3, ओहो वाह गाइस, ओहो ये देखो। वाह, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलो हम और देखते हैं और हमें क्या मिलता है। चलो इसको हम अब इसको देखते हैं इसमें क्या है। चलो 1 2 3, ओह गाइस, ये देखो, ये कौन सा गाड़ी है। वाह, ये तो ऑटो रिक्शा है। चलो इसको हम पहले साफ करेंगे। चलो इसको हम साफ करते हैं। 1 2 3, चलो इसे ट्रैक को भी साफ कर दिए। चलो हम चलाएंगे इसको। 1 2 3 गो। ओह गाइस वाह, नो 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 नो, ये तो नीचे गिर गया। चलो पहले हम पहले निकालेंगे उसमें क्या है। चलो गाइस उसको हम देखते हैं उसमें क्या है। ओह 1 2 3, वाह, नो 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 नो, इसका तो बकेट टूट गया। चलो इसको हम बकेट को इधर रख देते हैं और इसका आगे वाले से कोड़ेंगे। चलो, ओहो ये देखो आ गया इधर गाड़ी। चलो इसको हम बाहर निकालेंगे। चलो इसको बाहर निकालते हैं। चलो देखते हैं। ओहो ये देखो, ओहो वाह गाइस, ये देखो इतना बड़ा है गाड़ी तो। चलो इसको धीरे से बाहर निकालेंगे। वाह, ये देखो, ओहो हो, चलो इसको हम गंदा को साफ करेंगे, उसके बाद फिर इसको हम चलाएंगे। चलो इसको पहले हम साफ कर लेते हैं। चलो इसको हम पूरा साफ कर लिए, उसके बाद ट्रैक को पहले साफ करेंगे। यहाँ पर बराबर कर देते हैं ताकि यहाँ पर ना गिरे गाड़ी। चलो इसको हम बराबर कर दिए। आपको नो नो नो, कहाँ गया गाड़ी, ये रहा। चलो इसको हम चलाएंगे, यहाँ से चलाएंगे। 1 2 3 गो। ओह गाइस वाह, बहुत बढ़िया गाड़ी है। चलो इसको हम एक बार और चलाते हैं। 1 2 3 गो। ओहो नो नो नो, ये तो पलटी खा गया। चलो इसको कोई बात नहीं, इसको हम इधर रख देते हैं। अब चलो हम देखते हैं और हमें कौन कौन सा गाड़ी मिलता है। तो चलो इस चारों में से हम कौन को निकालेंगे। 1 2 3 4, लास्ट वाला 4। चलो हम इसको निकालते हैं, इसमें से क्या निकलता है हमें। चलो इसको हम, ओ नो नो नो, इसको तो बकेट टूट गया है। अच्छा कोई बात नहीं, आगे वाला बकेट से इसको बाहर निकालेंगे। ओहो वाह, वाह गाइस, इसे देखो, ओहो वाह, मिल्क टैंक। चलो हम मिल्क टैंक को हम चलाते हैं। 1 2 3 गो। वाह, ये देखो हमारा मिल्क टैंक कितना बढ़िया है। चलो 1 2 3 गो। ओहो वाह गाइस, चलो हम इसको हम इधर रख देते हैं। चलो हम देखते हैं अब हमें अब क्या कौन सा गाड़ी मिलता है हमें। वाह, वीडियो अच्छे लगे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलो बड़े वाले को हम देखेंगे इसमें क्या मिलता है हमें। ओ नो नो नो, ये देखो इतना बड़ा, और ये देखो इतना बड़ा ट्रॉली है। चलो इतना बड़ा ट्रॉली है, चलो इसको बाहर निकालते हैं। वाह, ये देखो इतना शानदार गाड़ी है। ओहो वाह, वेरी नाइस। चलो इसको हम पहले चलाएंगे ऐसे ही में भरे हुए। इसमें इतना सारा मिट्टी है, चलो इसमें मिट्टी को इसमें रहने देते हैं और पहले इसको चलाएंगे। चलो हम इसको चलाते हैं। 1 2 3 गो। ओहो ओ नो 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 नो, ये तो सारा मिट्टी निकल गया बाहर। ये देखो आधा मिट्टी है, चलो हम आधा मिट्टी को भी बाहर निकाल देते हैं। चलो इसको फिर से चलाएंगे। ओहो वाह, ये देखो, वाह कितना बढ़िया गाड़ी है ना गाइस। चलो ओहो वाह, ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।